हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल इंटीरियर बी। माय नेम इज राहुल। आज हम लोग एक किचन का डिज़ाइन बनाएंगे। तो चलिए पहले चलते हैं साइट पे वहाँ का मेजरमेंट लेने के लिए। तो ये इमेज है किचन का, जिसका डायमेंशन 9 फीट बाय 9 फीट है। यहाँ पे यू शेप्ड किचन बनाना है। ये है यू शेप्ड किचन का 2D लेआउट। इस जगह पे कुक टॉप रहेगा और यहाँ पे सिंक। 3 फीट बाय 4 फीट का विंडो इस वॉल के सेंटर पर है। ये वाला वॉल हाफ रहेगा और इस पर ब्रेकफास्ट काउंटर बनाना है। अब इसे 3D में डिज़ाइन करते हैं। क्लाइंट को तो ये डिज़ाइन पसंद आया, और अगर आपको भी ये डिज़ाइन पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करें। तो आज के लिए इतना ही। स्टे सेफ, टेक केयर।